Hello guys, welcome back to my channel. This is my Neemrana vlog and अभी इवनिंग हो चुकी है ऑलमोस्ट 7:18 हो रहे हैं अभी। यहाँ पर सारी आज लाइटें जल गई हैं। अभी फोटो सेशन हो रहा है। यहाँ पर पूरा सुंदर व्यू लग रहा है, सारी लाइट है। मम्मी अपने फोन में दो, इसमें ऐसे आती है। यहाँ पे वैसे जो मॉर्निंग हो रही थी तब से अच्छा व्यू लग रहा था। वैसे वाला बल्ब अच्छे से नहीं जल रहा है, वैसे खैर छोड़ो। अभी हम महल देखने जा रहे थे, सारा पूरा ये जो है वहाँ पर घूमेंगे। अभी थोड़ा सा वेट कर रहा है। अभी बारिश हुई थी, सारा पानी पानी हो गया है। अभी हम 8th फ्लोर पे हैं शायद। ये हमारी की है, हमारे रूम की, हमारा गेट नाम है। बहुत सारी बिजलियाँ भी हो रही हैं, क्लाउड्स टकरा रहे हैं। अभी प्रेसिपिटेशन बोल सकते हो। हाँ, यहाँ पर कहीं पर म्यूज़िक हो रहा है, बहुत ज़्यादा ढोलक वगैरह बज रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें पत्थर से बनी हैं। ओह माय गॉड, एक चींटी। वैसे यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। हमारा जो रूम है गेरू, वो भी बहुत ज़्यादा सुंदर है। आप मेरा रूम देखेंगे? अभी तो वैसे लॉक हो गया, सॉरी आप नहीं देख सकते। मैंने वैसे अपने एक व्लॉग में दिखाया था आपको। सो बाय गाइस, लेट्स मीट यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। अभी जब हम महल देखने जाएंगे तब मैं आपको फिर से अपना एक व्लॉग बनाऊंगी, महल व्लॉग। सो बाय फॉर नाउ।